हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अली हैदर और बेस्ट इलेक्ट्रिक में आपका वेलकम टू बेस्ट इलेक्ट्रिक लगा दें। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम वॉशिंग मशीन की फुल प्लेट और रूटर फिटिंग करना सीखेंगे। और ये आप देख रहे हैं, ये वॉशिंग मशीन की मोटर है और ये उसका रूटर है। तो ये रूटर की जगह है जहाँ पर रूटर लगेगी। तो आइए देख लेते हैं कि किस तरीके से रूटर फिटिंग होती है। फ्रेंड्स, ये इसका ड्रम है जो आप देख रहे हैं। और अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स एंड वेलकम टू बेस्ट इलेक्ट्रिक। फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं वॉशिंग मशीन की रूटर फिटिंग करने की पूरी डिटेल आपको बताने वाला हूँ। तो ये आप देख रहे हैं, ये वॉशिंग मशीन की जो रूटर प्लेट होती है वो फिट हो रही है। ये वॉशिंग मशीन की रूटर है, ये नया लगा रहे हैं हम। इसके पीछे एक सिल होती है जो लगा दिया गया है और इसके पीछे एक चेक नट है वो लगा हुआ है। तो वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। ये आप देख रहे हैं, ये चेक नट आपको दिख रहा है, ये टाइट हो रही है और इस तरीके से ये रूटर फिटिंग होती है। अब इसे पाइप पानी से हम टाइट करेंगे। ये आप देख रहे हैं, ये इसका जो चेक नट है रूटर का वो टाइट हो रहा है। और ये टाइट हो गया है, ये आप देख रहे हैं। ये फुल टाइट किया जाता है ताकि लीकेज ना हो। अगर ज़रा सा भी पानी नीचे आती है तो मोटर गिरने की खतरा होता है। और इसके ऊपर जो फूल लगता है वो लगाकर आपको हम दिखाएंगे। और फूल के वो बेल्ट पुली जो होती है हमारी, वो हम लगाकर आपको दिखाएंगे। वो बेल्ट पुली फ्रेंड्स, तो ये देख रहे हैं, बेल्ट पुली की जो लगाने की डिटेल होती है वो ये होती है। यहाँ पर काटर बना हुआ है, यहाँ पर बेल्ट पुली हमें लगाना होता है। ये इसका काटर है, जूम करके मैं आपको दिखाता हूँ। ये आप देख रहे होंगे। साइड पे इसकी होती है सेटिंग, पूरी इधर से करनी पड़ती है। और ये बेल्ट पुली है, ये आप देख रहे हैं, ये बेल्ट पुली नजर आ रही होगी आपको। आइए इसे लगा देते हैं। देख रहे हैं किस तरीके से एक क्वार्टर पे टाइट हो रही है और अब इसे टाइट किया जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये तो थी रूटर फिटिंग की डिटेल। अब आइए इसके पुल कैसे सीधा करते हैं, पुल लगाकर आपको दिखाते हैं। वापस चलते हैं ड्रम के आगे। फ्रेंड्स, तो ये वो है, यहाँ पर
फूल लग जाएगी, वो लगाकर आपको दिखाया जाएगा। और फ्रेंड्स खाली यहाँ पर फूल आगे ये काम हमारा कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो फिर मिलेंगे मेरे अगले वीडियो में। फ्रेंड्स इस वीडियो में अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा, और साथ ही बेल आइकन भी शो होगा, उसे भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारी नई वीडियो की अपडेट्स आप तक जल्द से जल्द पहुंचती रहे। फ्रेंड्स अल्लाह हाफिज़, फिर मिलेंगे मेरे अगले वीडियो में, तब तक के लिए।